आज ये वीडियो में मैं आप लोगों को एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक दिखाऊंगा जो इंडिया में बहुत ज्यादा पॉपुलर है, बहुत ज्यादा फेमस है। इस ड्रिंक को कोई कोई बोलता है कषाया, कोई कोई बोलता है कसाया, कोई कोई ये भी बोलता है इंडियन काढ़ा। तो ये जो ड्रिंक है ये बहुत ज्यादा अच्छा है हेल्थ के लिए। इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम इमीडिएटली बूस्ट अप होता है। तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि ये ड्रिंक को रेगुलर पिया कीजिए, स्पेशली जब तक ये पैंडेमिक ओवर नहीं होता, ये क्राइसिस जब तक ओवर नहीं होता है। इसको एक हैबिट बना लीजिए और सुबह नींद से जगने के बाद इसको डेफिनेटली पिया कीजिए। मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा ये इंडियन काढ़ा या फिर कसाया या फिर कसाया, इसको कैसे आप घर में बना सकते हो और बना के पी सकते हो। रेगुलर इसको पिया कीजिए, अपने जो फैमिली मेंबर्स हैं उसको भी पिलाया कीजिए। बहुत ही अच्छा है इम्यूनिटी सिस्टम के लिए। और पैंडेमिक से अगर आपको जूझना है, लड़ना है, तो इसको आपको साथी बनाना पड़ेगा। तो दोस्तों, इंडियन काढ़ा बनाने के लिए या फिर कसाया बनाने के लिए जो सामग्री आपको चाहिए, जो इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए, वो है हनी, लेमन नींबू, इलायची, सिनेमन, लौंग, ब्लैक पेपर, अदरक, जिंजर और बे लीफ और फ्रेश वाटर, फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर 1 कप। क्योंकि अभी मैं अकेला ही पीऊंगा, घर में बाकी लोगों ने पी लिया है ऑलरेडी सुबह। आज मैं सोच के रखा था कि शाम को ऑफिस से घर आने के बाद ये वीडियो मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ताकि इससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिले, हेल्प मिले। इसीलिए मैं आज सुबह नहीं पिया था, अभी पी रहा हूँ। तो देखिए, अभी यहाँ पे जो अदरक और ब्लैक मिर्च है, हम लोग इसको थोड़ा सा पीस लेंगे, थोड़ा सा पीस लेंगे इसको। ज्यादा नहीं पीसेंगे, हल्का सा पीसेंगे। इसको थोड़ा कूट लेंगे, ब्लैक पेपर को, जिसको काली मिर्च भी बोलते हैं। हो गया, इसको यहाँ पे छोड़ देते हैं। अभी हम लोग ये पानी को बॉईल कर लेंगे अच्छे से और धीरे धीरे करके एक एक इंग्रेडिएंट इसके अंदर डाल देंगे। तो पहले मैं अदरक डालूंगा, काली मिर्च, ब्लैक पेपर डाल दिया इसके अंदर, काली मिर्च डाल दिया। उसके बाद बे लीफ 1, 3 लौंग डाल दिया इसके अंदर, इलायची 1 पीस डाल दिया, 1 पीस सिनेमन डाल दिया। अभी इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। तकरीबन 4 मिनट तक इसको बॉईल करेंगे। थोड़ा सा और मैं वाटर ऐड कर रहा हूं यहाँ पे। थोड़ा सा और वाटर मैंने यहाँ पे ऐड किया है, ठीक है। अभी मैं इसके अंदर डाल दूंगा फ्रेश लेमन जूस, डाल दिया फ्रेश लेमन जूस। उसके बाद में डालूंगा डाबर हनी। ये पीने में बहुत ज्यादा स्वादिष्ट है, ठीक है। 1 टेबलस्पून से थोड़ा मैं ज्यादा डाला हनी, क्योंकि मैं थोड़ा स्वीट ज्यादा लाइक करता हूँ, स्वीट ज्यादा पसंद करता हूँ, इसलिए थोड़ा ज्यादा मैंने यहाँ पे डाला। और एक इंग्रेडिएंट जो मैं बोलने के लिए भूल गया था, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, जो है टर्मरिक पाउडर, यानी कि हल्दी। हल्दी आपको आपका जो इम्यून सिस्टम है उसको बहुत ज्यादा बूस्ट अप करने में मदद करता है, हेल्प करता है। तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा 2 चम्मच हल्दी, 2 टेबलस्पून हल्दी। अभी सभी इंग्रेडिएंट इसके अंदर चला गया। इसको हम लोग
कवर कर देंगे, इसको हम लोग कवर कर देंगे और धीमे आंच में, लो फ्लेम में इसको हम लोग 4 मिनट तक बॉईल करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों देखिए ये अभी बॉईल हो रहा है, तो ऐसा कलर आएगा, बहुत ही सुंदर येलोइश कलर आएगा। ठीक है, अभी 4 मिनट ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, तो और कुछ सेकंड के बाद मैं इसको बंद कर दूंगा, गैस को बंद कर दूंगा। दोस्तों अभी हम लोगों का ये ड्रिंक रेडी है, जिसको आप कोई भी नाम से बुला सकते हो, अकॉर्डिंग टू योर विश। कसायम भी बोल सकते हो, कसाया भी बोल सकते हो, या फिर इंडियन कारा भी बोल सकते हो। ये अभी रेडी है, तो मैं इसको छन्नी से छान लूंगा और फिर हौले हौले पी जाऊंगा। वाह वाह वाह, क्या सेंट आ रहा है, वाह लाजवाब लाजवाब। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने वीडियो का शुरुआत में बोला था आप लोगों को कि ये जो ड्रिंक है ये इम्यूनिटी बूस्टर है, इसको आप एक मेडिसिन की तरह कंसीडर करके रेगुलर पी सकते हो, उसमें आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, और ये जो ड्रिंक है ये कोरोना वायरस के साथ जूझने के लिए, कोरोना वायरस के साथ फाइट करने के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल और हेल्पफुल है। तो मैं आप सभी से ये दरखास्त करूंगा कि कृपया इसको घर में रेगुलर बनाएं और पूरे फैमिली के साथ मिलकर इसको पिए। दोस्तों ये रहा इंडियन कारा या फिर कसाया या फिर कसायम, जो भी आपका मर्जी आप बुलाओ। इसको रेगुलर बनाइए घर में और पीजिए। इसके लिए ज्यादा सामग्री का जरूरत नहीं है, जो सामग्री चाहिए, जो इंग्रेडिएंट चाहिए इसको बनाने के लिए वो आपका घर में हमेशा अवेलेबल रहता है। उसको यूटिलाइज कीजिए और इसको बना के पीजिए। ठीक है, तो आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बहुत ज्यादा बूस्ट अप रहेगा, वो हेल्प करेगा कोरोना वायरस से फाइट करने के लिए। और अभी मैं जाऊंगा, जाके ये ड्रिंक पीऊंगा। उससे पहले मैं जो रिक्वेस्ट करूंगा, दरखास्त करूंगा आप लोगों से कि कृपया मेरी जो चैनल है बेगुनी, उसको सपोर्ट कीजिए, ढेर सारे प्यार मोहब्बत दीजिए और ये वीडियो को लाइक शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इससे बेनिफिट ले सके। धन्यवाद, अलविदा।